सब्सक्राइब करें हमारे विनोद की रसोई चैनल को, बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। नमस्कार, विनोद की रसोई में आपका फिर से स्वागत है। और इस समय गर्मियों की छुट्टियां चल रही हैं बच्चों की और स्कूल बंद हैं, तो बच्चे घर में कुछ ना कुछ अच्छा खाना पसंद करते हैं, जैसे कभी कुछ चाहिए कभी कुछ चाहिए। तो आज हम बच्चों के लिए झटपट बनाना बताएंगे ब्रेड रोल यानी ब्रेड पकौड़ा। और ये बहुत ही आसानी से बन भी जाता है और फटाफट आप इसको बना के बच्चों को दे सकते हैं। और इसको हम आलू और ब्रेड से बनाना बताएंगे। तो उससे पहले ज़रूरी बात, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ये बताएं आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट्स में ये बताएं आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हम ब्रेड रोल यानी ब्रेड पकौड़ा। तो ब्रेड पकौड़ा रोल बनाने के लिए हमने आलू लिया है। आलू हमने करीब 500 ग्राम आलू लिया है और आलू को हमने बॉईल करके छील लिया है और इसका भी भरता है नहीं, इसको मैश कर लेंगे। और ब्रेड लिया हुआ है, ब्रेड हमने बिल्कुल फ्रेश और बड़ी वाली ब्रेड ली हुई। और तलने के लिए हम रिफाइंड ऑयल लेंगे और बेसन लिया हुआ है और हमने थोड़ा चावल काटा लिया हुआ है, ये 1 कटोरी है और 2 कटोरी से ज़्यादा हमारा बेसन है। और इसमें हम थोड़ी सी हींग लेंगे अच्छे से फ्लेवर आने के लिए। ये हींग डालने से बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। और इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया लेंगे, हरी मिर्च 2 से 3 और कुछ पुदीने के पत्ते हमने लिए हैं। और इसमें कुछ मसाले हैं, जैसे इसमें जीरा है 1 चम्मच, पिसी खटाई 2 चम्मच, आधा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच से कम थोड़ा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ले रहे हैं और नमक हम स्वाद अनुसार ले रहे हैं। सबसे पहले हम आलू को मैश करेंगे और हमने आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसको बनाएंगे हम। तो स्टफिंग बनाने के लिए हमने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है और हमने एक गैस पे कढ़ाई रख दिया है और इसको स्टफिंग हम थोड़ा सा अलग तरीके से बना रहे हैं। और आलू को हम भूनेंगे अच्छे से और उसके बाद स्टफिंग इसकी हमारी तैयार होगी। तो हमने कढ़ाई रख दिया है और गर्म हो रही है और इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। और लीजिए तेल हमने डाला हुआ है, तेल इसमें हमने 2 बड़े चम्मच डाला हुआ है। तो जिससे हमारी जो स्टफिंग होगी आलूओं की बहुत अच्छी बनेगी। और तेल भी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम जीरा डाल देंगे, इसको हल्का सा चटकने देंगे और संग में ये थोड़ा सा हम हींग डाल देंगे। जैसा मैंने बताया हींग से अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और इसको अच्छा से हम भून लेंगे। अब इसमें हम कटी हुई हरी मिर्च, अगर बच्चे खा रहे हैं तो आप हरी मिर्च कम भी डाल सकते हैं। तो इसमें हमने 2 से 3 हमने हरी मिर्च डाली है और इसको भी हल्का सा हम भून लेंगे। और इसमें हम मैश किए हुए आलू डाल देंगे। और इसको भी हम अच्छे से चला लेंगे। और इसमें हम जो नमक हमने लिया हुआ है, नमक हम इसमें आधा डालेंगे, आधा हम इसमें जो उसका घोल बनाएंगे बेसन का उसमें डालेंगे। और थोड़ी सी इसमें हम लाल मिर्च डालेंगे और इसको अच्छे से हम भूनेंगे। और चाहे तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और इसमें पिसी खटाई भी ले रहे हैं और इसको हम 4 से 5 मिनट अच्छे से भून लेंगे। और इसमें अब हम ये पिसी खटाई ये भी डाल देंगे और ये खटाई डालने से हल्का सा इसमें खट्टापन आ जाएगा और इसका स्वाद अलग हो जाएगा थोड़ा। तो ये डालने के बाद इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे और इसको तेज आंच पे थोड़ा सा फटाफट इसको भून लेंगे, क्योंकि आलू हमारा पहले से पका है, बस को हल्का सा हमें भूनना ही है। और इसमें संग में पुदीना डाल देंगे और हरा धनिया
इसको भूनते हुए करीब में 4 से 5 मिनट हो रहे हैं। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देंगे। और देखिए हमने स्टफिंग बनाई थी आलू की, अच्छे से ठंडी हो गई है। और इसको एक तरफ रख लेंगे हम। अब हम एक बाउल लेंगे और इसका घोल तैयार करेंगे। इसके लिए हमने बेसन लिया है और इसमें हम चावल का आटा डालेंगे। और चावल का आटा डालने से ये रहता है कि इसके जो हम ब्रेड रोल बनाएंगे वो थोड़ा क्रिस्पी बनेंगे। और इसमें हमने मसाले, और हमने अजवाइन बताना भूल गए थे, इसमें थोड़ा अजवाइन भी डालेंगे, हल्दी और जरा सी लाल मिर्च है और नमक स्वाद अनुसार। और नमक हमने थोड़ा ही डाला है, नमक हमने आलू की स्टफिंग में भी डाला था। और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया और इसका अच्छा सा एक बैटर बनाएंगे। और इसका बैटर थोड़ा गाढ़ा ही बनेगा, तो थोड़ा थोड़ा पानी हम डालेंगे। और इसमें हम थोड़ा और डाल देंगे पानी। और इसमें लम्स बिल्कुल ना पड़े। और देखिए इसको हमने अच्छे से घोल बना लिया है। और देखिए ना पतला ना बहुत गाढ़ा, तो इसको थोड़ा सा भी और पानी डालेंगे इसमें कि थोड़ा सा भी गाढ़ा है। थोड़ा सा और डाला और घोल हमारा बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार है। और इसको अच्छे से हमने चला लिया, गुठलियाँ इसमें बिल्कुल ना हो। और हम जो हमारी स्टफिंग है इसके हम इस तरह हाथ में थोड़े से गोले बना लेंगे। और इस तरह के हम गोले बना लेंगे। इस तरह से देखिए मैं इस तरह सारे गोले हमने बना लिए हैं। और अब हम ब्रेड लेंगे और रोल बनाने के लिए तैयार हैं। तो अब हम इस तरह ब्रेड लेंगे और हम पानी लेंगे, थोड़ा इसको थोड़ा सा हल्का सा मॉइस्ट करेंगे, थोड़ा सा भिगो के, तो हल्का सा हम इसमें और इसको हम पानी इसका हम और इस तरह रोल लेंगे और इसको हम हल्के से देखिए हम इस तरह का रोल बना लेंगे। और सेम उसी प्रोसेस से हल्का सा हम पानी में हल्का सा इसको डालेंगे जिससे हमारी ब्रेड हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। बीच में डालने के बाद हम इसको हल्का सा हाथ से ऐसे प्रेस करेंगे कि ये दब जाए अच्छे से। और लीजिए हम सारे हमारे ये ब्रेड रोल तैयार हो गए हैं। और गोल भी हमारा देखिए तैयार है बिल्कुल। और इसको इसी तरह अपना गोल में रखना है, बहुत पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना है। और एक तरफ हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है और देखिए तेल भी गर्म हो रहा है। और तेल हमने बहुत तेज आंच पे नहीं रखा हुआ, मीडियम पे रखा हुआ, क्योंकि तेज आंच पे जो हमारे रोल बनेंगे वो सही से सीखेंगे नहीं और तेज आंच पे जल भी जाएंगे। तो तेल मीडियम ही आंच पे रखेंगे। तो तेल जब तक गर्म हो रहा है
और तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। और अब इस तरह हम एक हम ब्रेड रोल इस तरह डालेंगे और इसको अच्छे से लिपेटने के बाद इसको हम डाल देंगे इसमें। और एक बार में हम 3 से 4 सेकेंगे। आँच को हमने थोड़ा मीडियम ही रखा है और इसको भी फौरन नहीं पलटेंगे और 1 से 2 मिनट होने के बाद इसको हम धीमे से इसको अलट पलट के हम सेकेंगे और इसको हम पलट लेंगे। और इसको हम इस तरह पलटते हैं और इसको अलग पलट के हम अच्छे से सेक लेंगे। और देखिए इसको हम अच्छे से अलग पलट के इसको हम सेक रहे हैं क्योंकि दोनों तरफ से अच्छे से ये अच्छा सा कलर भी आ जाए और अच्छे से बन जाए। और देखिए दूसरी तरफ भी हम इस तरह रोल आप थोड़ा लंबा भी कर सकते हैं, जैसा भी आप शेप बनाना चाहें तो इसको कुछ हम इस तरह लंबा भी कर दे रहे हैं। इसको आप इस तरह भी बना सकते हैं और देखिए अच्छे से ये सीख गए हैं और काफ़ी क्रिस्पी है ये। और लीजिए बनकर तैयार है और इनको हम निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल ये अच्छे से क्रिस्पी बने और इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और सेम उसी तरह हम दूसरे ब्रेड भी रोल सेक लेंगे हम। और लीजिए बन के तैयार है हमारे ये क्रिस्पी ब्रेड पकौड़े। अब इनको हम सर्व करेंगे। अब इसको हम दिखा रहे हैं कितने क्रिस्पी बने हैं। अंदर कितनी अच्छी स्टफिंग भी इसकी बन के तैयार है। अब इसको हम चटनी के संग इसको हम सर्व करेंगे। और ये बहुत ही बढ़िया बने हुए हैं हमारे ये ब्रेड पकौड़े। खासतौर पर बच्चे इनको ज़्यादा पसंद करेंगे। आप इसको बनाएं और चाय और चटनी के संग इसको सर्व करें और ये नाश्ता बहुत सभी को बहुत पसंद आता है। तो फिर मिलते हैं नई एक रेसिपी लेके। और उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।